अस्सलाम वालेकुम, स्वागत है हमारे ब्लॉग में। चलिए, ये जो हमारा पीछे हमारा देखिए, ये कैरियर का 3S का चिल्लर है। इसमें अलार्म आया हुआ है। आज बहुत ठंडी है, शायद किस वजह से आया है, जो पानी ज़्यादा ठंडा हो गया। चलिए हम लोग चेक करते हैं, फिर आपको दिखाएंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। बने रहे हमारे साथ और बताएं, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो आइए इसको हम चेक करते हैं, फिर आपको बताएंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। आप लोग भी कमेंट में अपनी राय को जरूर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर जो काफ़ी धूप के कारण जो है आपको नहीं दिख रहा होगा। ये देखिए, ये इसमें जो है हाई सुपर हीट का अलार्म है। एक सर्किट चल रहा है, उसमें हाई सुपर हीट का अलार्म है। जिस भाई को ये मालूम हो प्लीज़ कमेंट में जरूर बताएं इसका सोल्यूशन। थैंक यू फॉर वाचिंग। लाइक करें, शेयर करें।